जी तुम्हें दारू पियत डोले मोड़ा दो दिनाते खांसी आ रही है, मोड़ा दवाई ना दुबा सकता। एक काम करे, जा दारू की बोतल में तो दो ढक्कन दे दे जा मोड़ा, जाकी खांसी बिल्कुल चली जाएगी। सही कह रहे, अगरबत्ती जैसी टांग के हो, जा दारू ते को खांसी जावत होगी। अरे पागला देख, जा दारू ते हमारा पूरा खेत चलावे हो और आगरे 50 लाख को प्लॉट डरो तो वो चलावे हो, और वहाँ नोएडा एक्सप्रेस पे 70 लाख को प्लॉट डरो तो वो चलोगे हो, और गाड़ी घोड़ा सब चले गए। और तो शादी से पहले मेरी 5 गर्लफ्रेंड थी, बेव छोड़ के चली गई, और तू जो कह रही है कि मोड़ा की खांसी नहीं जावेगी है।